हेलो गाइस, तो एक नए वीडियो में आप सबको स्वागत करते हैं टेक वैम्पी में। तो आप अगर एक लैपटॉप यूज़ करते हो, आपने बहुत टाइम फेस किया होगा आपका कीज काम नहीं कर रहा है, कोई सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम हो चुका है, या फिर आप लोग गेमिंग करना चाहते हो तो आप अपने लैपटॉप को कुछ ख़राब नहीं करना चाहते हो, आपके लैपटॉप के कीज़ को कोई भी इफेक्ट नहीं पहुंचाना चाहते हो, तो उसके लिए आपको एक कीबोर्ड खरीदना पड़ता है, एक एक्सटर्नल कीबोर्ड खरीदना पड़ता है और आपको कनेक्ट करके अपना काम करना पड़ता है। आप बहुत जोर से टाइपिंग करते हो, फ्रीली टाइपिंग करना चाहते हो, तो आप अपने लैपटॉप पे अगर करोगे तो वो ख़राब हो सकता है। तो उसके लिए आप एक कीबोर्ड में इन्वेस्ट करना चाहते हो, और अगर आप ऐसे में से हो तो मैं आज आपके लिए एक अच्छा कीबोर्ड आपके सामने लेके आया हूँ। अगर आप लोग सर्च कर रहे हो या फिर फ्यूचर में करना चाहते हो तो बहुत ही बजट प्राइस में, मतलब 1000 से भी नीचे 700 रुपीज़ के अंदर आपको एक अच्छा कंपनी का एक अच्छा कीबोर्ड यहाँ पे मैं लेके आया हूँ आपको। ये कीबोर्ड है डेल के तरफ से दोस्तों, और इसका प्राइस ₹629 मुझे पड़ा है। मैंने खरीदा है अमेजन सेल में, और ये एक अच्छा ब्रांड के तरफ से भी है, तो मैंने सोचा क्यों ना ट्राई किया जाए। और ये वायर्ड है, तो आपको वायरलेस अगर खरीदना है तो आपका प्राइस और भी हाई हो जाएगा, बजट से ऊपर उठ जाएगा। तो एक वायर्ड कीबोर्ड है फ्रॉम डेल, और इसे मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ फ्रॉम लास्ट 7 to 8 डेज के तरफ। तो कोई भी अभी तक प्रॉब्लम नहीं हुआ है, और इसका डिटेल रिव्यू मैं ज़रूर आपको दूंगा, लेकिन अभी आपको दिखाना है कि ये कीबोर्ड कैसा है। तो फटाफट से नज़र डालिए। ये रहा फुल पैकेजिंग। यहाँ देख सकते हैं 3 इयर्स वारंटी लिखा है। आपको 3 ईयर का वारंटी इसमें मिलता है कीबोर्ड में। और यहाँ जो प्राइस है आप देख सकते हो 1299। और ये चिकलेट स्टाइल की कैप्स है इसमें। चलिए इसे अंदर देखते हैं। और ये मुझे पड़ा है 629 रुपीज़ का। बहुत ही सस्ता पड़ा है एक ऐसे ब्रांड के लिए, डेल। तो कीज़ बहुत ही सॉलिड लग रहा है इस प्राइस रेंज के लिए। इस प्राइस रेंज के लिए जैसा दिया गया है, और आपका वायर लेंथ भी हम शो कर रहे हैं, देख लीजिए। ये रहा, इतना वायर आपको मिलता है। और इसके ऊपर मत जाइए, वायर का जो क्वालिटी है हो सकता है उतना आपको अच्छा ना लगे, लेकिन इसको लेके ज़्यादा छेड़छाड़ मत कीजिए। जो फर्स्ट इम्प्रेशन लग रहा है इसको जस्ट आप कनेक्ट करके रख दीजिए। लेकिन वायर लेंथ का कोई इशू नहीं है, बहुत ही अच्छा लेंथ दिया गया है। वेट भी ज़्यादा नहीं है इसका, और वैसे कीज़ भी सब टाइटली फिट है, कहीं पर भी कुछ लूज नहीं लग रहा है। बैटरी का इशू नहीं है, ये तो आपका डायरेक्ट कंप्यूटर से कनेक्ट होगा। तो अगर आपको इसका एक रिव्यू चाहिए आप लोग ज़रूर बताइए वीडियो में। तो आखिरकार दोस्तों ये कीबोर्ड आपको कैसा लगा? तो इसका जो स्ट्रक्चर है, फिनिश है, और जैसा मैंने खुद इसे यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। एक्चुअली बहुत सारा टाइपिंग का काम रहता है, बहुत सारा गेमिंग का, अगर आपको गेम्स खेलना है तो ये कीबोर्ड बहुत ही अच्छा माना जा रहा है। और इसके बारे में अगर आपको ज़्यादा डिटेल में रिव्यू चाहिए तो आप लोग ज़रूर कमेंट में लिखिए, या फिर कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग कमेंट में लिखिए। मैं नेक्स्ट वीडियो इसके बारे में फुल डिटेल रिव्यू मैं आपको लेके आऊँगा, जहाँ पे मैं इसके स्ट्रक्चर, इसका बिल्ड क्वालिटी, इसका कनेक्टिविटी, या इसका वायर लेंथ या फिर वायर क्वालिटी, कोई भी इश्यूज़ के बारे में मैं यहाँ पे डिटेल में बात ज़रूर करूँगा इस कीबोर्ड के बारे में।
तो अगर आपको चाहिए तो फटाफट कमेंट में लिखिए। और ये वीडियो बनाने पे बहुत हार्ड वर्क हुआ है दोस्तों, तो ज़रूर इस वीडियो को एक लाइक कीजिए और मेरे चैनल टेक वैम्पी को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि ऐसी वीडियोस, रिव्यूज़ और लेटेस्ट गैजेट न्यूज़ आपको पहले मिलती रहे। थैंक यू दोस्तों वीडियो में बने रहने